जैसे ही मौसम बदलता है हमारे आसपास बहुत से लोगों की तबीयत ख़राब हो जाती है, जैसे कि सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, गले में दर्द और सर भारी होना, बुखार तक हो जाना। और ऐसा होना बहुत लाजमी है क्योंकि आने वाले मौसम के लिए हमारा शरीर खुद को तैयार कर रहा होता है। जितने भी नए जर्म्स, वायरस और बैक्टीरियाज़ हैं जो हमारे शरीर को हार्म कर सकते हैं इस बदलते हुए मौसम के लिए, उससे हमारी बॉडी लड़ रही होती है। और इस वक्त हमारी बॉडी को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है हमारी सूझबूझ की। हमारी लाइफस्टाइल इस तरीके से हो जानी चाहिए जिससे कि हमारी इम्यूनिटी जो है बूस्ट हो। तो अभी कुछ दिनों से मेरी भी नाक जाम है, मुझे भी सर्दी लगी हुई है, लेकिन इसका असर मुझ पर इतना ज़्यादा नहीं हुआ है क्योंकि मैंने कुछ घरेलू नुस्खे अपनाए हैं। उन घरेलू नुस्खों को मैं आपको आज इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी और ये घरेलू नुस्खे बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के हैं, कोई भी इंसान कर सकता है। आज इस वीडियो में आपको मैं बताऊँगी वो सारे घरेलू नुस्खे। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको वीडियो को शुरू से अंत तक देखना होगा ताकि आप सारी जानकारी देखें, सीखें, अच्छी तरीके से समझे। अगर आप चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाइएगा। चीज़ें यहाँ पर कर ली है इकट्ठी और मैं आपको बताती हूँ कि क्या क्या चीज़ें मैंने इकट्ठी की हुई है। ये हो गया गर्म पानी, ये एक ग्लास, ये नेती पॉट, आपको मैं इसका लिंक दे दूँगी तो आप इसको परचेज़ कर लीजिएगा अमेजन से। नमक और साथ ही छोटी सी टॉवल साफ़ करने के लिए अपने आप को। तो सबसे पहला काम, जब आप सुबह सुबह उठें तो आपको नमक पानी के गरारे करने हैं। ये काम आप तब भी कर सकते हैं जब आप सर्दियां ना हो और आपको गर्दन जो है, गर्दन में किसी भी तरीके की दर्द हो या कि फिर आप राहत ना महसूस कर रहे हो, आपका बहुत ज़्यादा बोलने का काम है, तो इस तरीके से गर्म पानी में आपको, बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं, गर्म पानी इतना हो कि अगर आप अपने हाथ के पीछे डालें तो आपको अनकंफर्टेबल ना हो, स्किन आपकी जले ना। फिर आपको क्या करना है, इस तरीके से नमक मिलाना है, थोड़ा सा ज़्यादा नमक मिला लीजिएगा। इस तरीके से नमक पानी के गरारे आपके गर्दन के लिए भी अच्छे हैं और आपकी पूरी ओरल हेल्थ यानी दांत, मसूड़े, इसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो इसको मिलाने के बाद अब आप क्या कीजिएगा कि इस पानी को अपने मुँह में रखिए। इस तरीके से आपको गरारे करने, तो जितना इसमें पानी है, लगभग 250 ml पानी है, तो इसको सुबह सुबह अगर आप करेंगे तो तुरंत आपकी जो रहा होगा दर्द महसूस हो रहा होगा वो ठीक होगा। तो इसमें मैंने क्या किया, पहले सांस ले ली और जब सांस छोड़ रही हूं तो आ की आवाज निकाली। सांस लिया, पानी पिया, तो इस तरीके से आ की आवाज निकालनी है आपको। तो वो इससे ना आपको तुरंत अपने गर्दन में बड़ी ही राहत महसूस होगी। तो पहला काम ये मैं करती हूँ। नमक पानी के गरारे कर लिए, अब आइए क्लीन करते हैं अपनी नॉस्ट्रल्स को, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ से जर्म्स, पोल्यूशन और वायरस आपके बॉडी में प्रवेश करते हैं। तो इस जगह को क्लीन करते हैं। अपने इस तरीके से हाथ में लेना है और फिर नाक को ऐसे डिप करना है। इस तरीके से करना है, ठीक है ना। हाथ में पानी लेके, एक चुल्लू पानी लेके और अपने नाक से सूंघना है और फिर उसको बाहर फेंक देना है। तो आपको ऐसा काम 7 से 8 बार करना है। फिर से देखिए, इस तरीके से। मैं जरा अपने बाल बांध लूं वरना ये परेशान करेंगे।
और ये भी गीले हो जाएंगे। तो ये काम आपको सुबह सुबह करना है, इससे आपकी बंद नाक जो है वो खुल जाएगी। अब मैं आप सभी लोगों को हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप इस तरीके का एक नेती पॉट अपने लिए ऑर्डर करें, ठीक है। इससे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, पानी कहीं आपके दिमाग वगैरह में कहीं नहीं जाएगा। आपको इस तरीके से अपने नेती पॉट में पानी डालना है। ये पानी थोड़ा कम है, ये पानी कम से कम इतना भरना है, पूरा गर्दन तक नहीं भरना, ये पानी इतना भरना है। तो मैं थोड़ा सा और पानी डाल लेती हूँ इसमें, और इसमें भी थोड़ा सा और नमक डाल के, नमक को बहुत ज़्यादा नहीं करना है, और इस तरीके से ऐसे अच्छी तरीके से घोल लेना है इसको, ऐसा अच्छी तरीके से। जब ये मिक्स हो जाए तो आप चेक कीजिए कि आपकी कौन सी नाक एक्टिव है। तो मेरी अभी राइट नॉस्ट्रल ज़्यादा खुली हुई महसूस हो रही है मुझे, तो मैं क्या करूँगी, अपने पॉट को नीचे से पकड़ूंगी और हल्का से ऐसे सामने की तरफ झुक के जो नाक खुली हुई है उसको ऊपर रखूँगी, और जिस नाक से पानी निकालना है उसको नीचे रखूँगी। तो इस तरीके से आप अपने नाक पर ऐसे डालें इसका नोज़ल, मुंह को खोल के रखें, मुंह से सांस लीजिएगा। तो दूसरे नाक से इस तरीके से देखिए कितनी आसानी से पानी निकल रहा है। मैं आपको दिखलाने के लिए थोड़ा सा और करीब आ जाती हूँ, ऐसा। ऐसा, ठीक है। तो जब एक नाक से हो जाए तो इसी अभ्यास को आपको दूसरी नाक से भी करना है। मैंने पानी इसमें डाल लिया, वापस से थोड़ा सा नमक डाल लेती हूँ। नमक भी आपको जब डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और मैं अपने माइक को इधर रखती हूँ सो दैट माइक सेफ रहे, ऐसे। ऐसा इस तरीके से बहुत आसान अभ्यास है, आप करेंगे तो खुद आपको मजा आएगा। तो इस तरीके से हमने अपनी नाक को क्लीन कर लिया। अब एक काम और करना है जो कि बहुत ज़रूरी है। आपके नाक में जो पानी है, साइनस एरिया में पानी, इसको निकालना बहुत ज़रूरी है। दोनों हाथों को अपने बॉडी के पीछे ऐसे रखें इस तरीके से, और थोड़ा सा सामने झुक जाएं और पूरा गंदगी जो भी नाक में जमा होगा वो निकल जाएगा। फिर एक नाक को बंद कर लें और ऐसा दूसरा नाक। तो आप खुद ब खुद देखेंगे ऐसा। और फिर उसके बाद कुछ देर के लिए थोड़ा आप और हेड डाउन कर लें इस तरीके से।
और फिर उसके बाद पूरी की पूरी गंदगी जो है आपको निकलती हुई नजर आएगी। तो अब ये सारी क्लींजिंग करने के बाद अब इंजॉय करेंगे अपना काढ़ा। चलिए अब बताती हूँ काढ़ा कैसे बनाना है। आइए अब सिखाती हूँ आपको वो काढ़ा जो मेरी दादी और नानी और मेरी माँ हमेशा से इस्तेमाल करते आए हैं, और मुझे भी बचपन से लेके आज तक इस काढ़े से बहुत मदद मिली है बॉडी को गर्म रखने में, और साथ ही इससे बहुत ही ज़्यादा मजबूती मिलती है। तो सीखते हैं। तो सबसे पहले हमें जो चीज़ें चाहिए मैं आपको एक एक करके बताती हूँ। ड्राई फ्रूट्स जो मैंने ऑलरेडी पहले से भिगो के रखे हैं, ये वाले नहीं, और सूखी सौंठ, तो ये स्पॉन्सर्ड नहीं है वीडियो। पानी, इस प्लेट में मेरे पास है 1 बड़े चम्मच घी, थोड़ी सी हल्दी आधी चम्मच या उससे कम थोड़ा, और लौंग, इलायची, साथ ही 1 ग्लास दूध। तो गरम गरम पैन में मैंने घी डाल दिया, फिर उसके बाद लौंग इलायची डाल दी। ये अभी फूटेगा, फूट गया। अब इसके फूटने के बाद मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ी सी हल्दी। ये हल्दी पकेगी अच्छी तरीके से। हल्दी डालने के बाद आधा चम्मच जितना सौंठ डाल दूंगी, सूखी अदरक। बहुत ज्यादा नहीं डालना है, ऐसे। और इसको थोड़ा सा पका लूंगी इस तरीके से। और सौंठ अच्छी तरीके से पक गए हैं। अब इसमें मैं गुड़ डाल रही हूँ, कम से कम 2 चम्मच, और इसको अच्छी तरीके से कर लूंगी मिक्स। ऐसा। और मिक्स करने के बाद फिर मैं इसमें डाल दूंगी पानी, और पानी डालने के बाद इसको उबलने दूंगी कम से कम 1 मिनट। चलिए उबालने देते हैं। फिर ऐसा जब उबाल आ जाए तो फिर गैस को कर देना है ऑफ, और उसके बाद आपको दूध मिलाना है। बंद कर दिया गैस को। जब आप गुड़ डालते हैं ना तो गैस को ऑफ करके दूध डालिएगा, वरना दूध फट जाएगा। अब हमने गैस को कर दिया बंद, और बंद करने के बाद अगर आपको दूध नहीं पसंद ना तो आप दूध मत डालिए, फिर आप पानी थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिएगा इसमें। ये मिक्स कर दिया और गैस बंद है, और इसको अच्छी तरीके से ऐसे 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 गोल गोल घुमाइए, चलाइए अच्छी तरीके से। और आपके पास जितने भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह हैं वो सारे डाल दीजिए, और इसको अच्छी तरीके से फिर से। अब गैस ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। ये हो गया तैयार। अब मैं इंजॉय करूंगी। तो अब मैं इंजॉय करूंगी अपनी ये एनर्जाइजिंग सी ड्रिंक, जो कि मुझे गर्माहट भी देगी, ताकत भी देगी, और साथ ही मेरी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएगी। आप भी बनाइए, इंजॉय कीजिए इस हेल्दी ड्रिंक को।
और मुझे जरूर बताइएगा कमेंट करके। बाय बाय। दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरे द्वारा संचालित की जाने वाली ऑनलाइन योगा क्लासेस में। ये ऑनलाइन योगा क्लासेस जूम पर सुबह 7 बजे से 8 बजे 7 AM to 8 AM मंडे टू फ्राइडे होती है, जिसमें आप हर दिन अलग अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, ध्यान, रिलैक्सेशन और लाइफस्टाइल को बेहतर करने के कई सारे उपाय भी आपको बताए जाते हैं, जिससे आपको स्वास्थ्य लाभ हो। अगर आप बिगनर हैं, ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं, या कि अगर आपको कोई हेल्थ कंडीशन है, तो भी ये क्लासेस आपके लिए कम्प्लीटली सुटेबल है। अगर किसी कारण से ये क्लासेस आप नहीं ज्वाइन कर पाते हैं, कोई बात नहीं, मैंने कुछ रिकॉर्डेड कोर्स अपनी वेबसाइट पर अपलोड किए हुए हैं, जिनको परचेस करने के बाद आप अपने घर के ही कंफर्ट जोन में, आपको कहीं नहीं जाना, घर पे ही इन वीडियोस को चलानी है। 1 घंटे की वीडियोस में आपको सीक्वेंस में सारी चीजें सिखाई जाती है, उनको देखिए, सीखिए और स्वास्थ्य लाभ पाइए। ये जूम क्लासेस और कोर्स के बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो मेरी वेबसाइट विजिट कीजिएगा, जो कि है www.yogavidshahida.com, या कि फिर यहाँ दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर एक व्हाट्सएप करके सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो अब ये होम रेमेडीज मैंने आपको बताई है, आप खुद भी कीजिए और आपके घर में जितने भी सदस्य हैं उनको भी करने के लिए बोलिए। इससे उनको बहुत ही ज्यादा राहत मिलेगी। और मुझे कमेंट करके बताइएगा भी कि ये होम रेमेडीज करने के बाद आपको कैसा लगा। अगर आपका कोई सुझाव है तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो कैसी लगी, मेरे बताने का तरीका कैसे लगा, ये सारी चीजें मुझे नीचे कमेंट्स करके बताइएगा। मुझे आप सभी के कमेंट्स का बेसब्री से इंतजार रहता है। आपने वीडियो को आखिर तक देख लिया, इसके लिए शुक्रिया। आई एम श्योर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कोई बात नहीं, जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके अपने सभी दोस्तों रिश्तेदारों को फॉरवर्ड जरूर कर दीजिएगा, ताकि उनको भी इस वीडियो को देखकर लाभ मिले। आने वाली किसी वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।